सो गाइज़, कैसे हो। मैं आपका दोस्त यासीन आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आ चुका हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कोई भी ऑडियो में इफ़ेक्ट कैसे ऐड करें। तो अगर आप इफ़ेक्ट के बारे में जानते हैं तो आप इस ऑडियो को स्किप कर सकते हैं, इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को पूरा वॉच करें और लाइक करें, और नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑल पर ज़रूर सेट करें। ऐसी वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए हम चलते हैं, ऐप को ओपन करते हैं और देखते हैं कैसे हम एक एप्लीकेशन से ऑडियो पर इफ़ेक्ट कैसे लगाए। ऑडियो या फिर वीडियो पर, दोनों पर एक समान ही इफ़ेक्ट लगते हैं। तो कैसे लगता है, कैसे लगाए, इसी वीडियो में हम जानेंगे। चलते हैं ऐप के अंदर। और बाकी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आप ऐड हो सकते हैं। मैं आपको वीडियो के एंड तक, बीच में या फिर एंड तक मैं आपको मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है वो आपको बता दूंगा। आप व्हाट्सएप पर जाके मैसेज करेंगे तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। चलते हैं के अंदर, चलते हैं ऑडियो लैब के अंदर और देखते हैं कैसे कैसे इफ़ेक्ट है और इसको हम कैसे लगा सकते हैं। Audio play ad play games 5 voice changer double 5 row 2 5 row 3 column add SFX double tap to activate ऐड SF यहाँ पर टाइप करते हैं। अब यहाँ से एक ऑडियो को हम सिलेक्ट करते हैं, जो हमारे फोल्डर में ऑडियो होगा उसको यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं। Navig audio refresh sort the folder search but 1 all 2 for 3 artist 4 album audio list album art new audio album art new recording ये ऑडियो है, इसको हम यहाँ से पहले प्ले करेंगे, उसके बाद आपको दिखाएंगे कि हम कैसे इसमें ऐड कर सकते हैं इफ़ेक्ट। इसको पहले प्ले करते हैं। सो गाइस, कैसे हो। मैं चलिए इसको हमने पहले प्ले करके आपको बता दिया, इसमें अभी कोई इफ़ेक्ट नहीं है। तो आगे चलते हैं, अब क्या क्या ऑप्शन है देखते हैं स्टेप टू स्टेप। अब म्यूजिक वॉल्यूम, अगर आप इस इफ़ेक्ट लगाओगे तो आपका वीडियो में जो इफ़ेक्ट लगेगा, अगर आपका इफ़ेक्ट वीडियो के हिसाब से लगना चाहिए या फिर जो इफ़ेक्ट की वॉल्यूम हो, उसकी वॉइस तेज़ हो या फिर हाई हो, तो आप इसमें सेट कर सकते हैं। अभी मेरे 50% है तो आप 50% ही रहने दें, बेस्ट रहेगा। इफ़ेक्ट वॉल्यूम 003। इसमें ही जैसे कि आप इफ़ेक्ट कितना देर तक इफ़ेक्ट बीच में चलना चाहिए, कितना देर तक इफ़ेक्ट रुकना चाहिए, आप स्लो कर सकते हो। अब यहाँ से बहुत सारे इफ़ेक्ट आ चुके हैं, अब एक एक हम आपको बताएंगे ट्राई करके एक बार थोड़ा सा। इसको पहले चेक करते हैं, देखते हैं ये कौन सा इफ़ेक्ट है। आपका दोस्त यासीन आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आ चुका हूँ। और बाकी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टेक्नोलॉजी की और धमाकेदार वीडियो के बारे में। चलिए फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। चलिए एक और ये इफ़ेक्ट पहला है, दूसरा देखते हैं। सो गाइस, कैसे हो। मैं आपका दोस्त यासीन आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आ चुका हूँ। बाकी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वीडियो के बारे में। चलिए फिर मिलते हैं एक और अब यहाँ से बहुत सारे
इफ़ेक्ट है, तो हम एक इफ़ेक्ट को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। Boy, beep, beep, awa, applause, applause, awa, 0, 0, applause, applause, double tap to activate. गाइस कैसे हो, मैं Awa, आपका double tap to activate. चलिए इसको हम यहाँ से ये दोनों इफ़ेक्ट को यहाँ से हमने इस पर इसको ऐड कर दिया। अब इसको सेव करते हैं यहाँ से। Applause, applause, double tap to activate. 0, value, music, 50, music, volume, play, zeros, add sound, navigate, save button, double tap, activate. New notification from WhatsApp, 0, 0, 0, boop, boop, boing, boing, beep, beep, awa, applause, applause, 0, effect, balance, music, 50, music, apply volume, music, 50%, थोड़ा सा slider, इसको swipe left 50 and से right to adjust the slider. 70 तक कर लेते हैं, 55%, 60, 65. इतना बेस्ट है। Music volume, apply volume only on effect on switch, play, double tap to add new recording, one, add sound, navigate up button, save button, अब यहाँ double से tap, सेव कर लेते activate. हैं। New ये recording, ऑटोमेटिक one, text box, double tap to edit. Music, create button, new record, create यहाँ से button, double क्रिएट कर tap, लेते हैं। activate. जैसे यहाँ क्रिएट पर टाइप करेंगे तो Converting audio to ये MP3, ऑटोमेटिक 90, copying audio to फोल्डर में audio सेव हो lab. जाएगा वीडियो ऑडियो। अब ये सेव हो चुका है, इसको अब प्ले करते हैं क्या इसी ऑडियो के अंदर इफ़ेक्ट ऐड हुए या फिर नहीं हुए। चलिए प्ले करते हैं। Sports quiz game 000 play button, play button, double tap, करते हैं। activate. सो गाइस कैसे हो, मैं आपका New notification from David Casper. तो हमने इस ऑडियो के अंदर इफ़ेक्ट ऐड किए थे, दोनों इफ़ेक्ट ऐड हो चुके हैं। अब इस इफ़ेक्ट को कम करने के लिए मैंने आपको बीच में बताया था कि आप वॉल्यूम को कम कर सकते हैं। मैंने जो 50% वॉल्यूम था उसको मैंने फिर 65 तक कर दिया था, तो इसलिए इफ़ेक्ट इसमें ज़्यादा है और ऑडियो कम हो रहा है। तो ऑडियो की वॉइस है वो बिल्कुल कम हो रही है और इफ़ेक्ट की वॉइस है वो इसमें ज़्यादा है। तो आप इसमें अपने इफ़ेक्ट की जो वॉल्यूम की वॉइस है उसको कम करके अपनी जो ऑडियो की वॉइस है उसको बढ़ा सकते हैं, वहाँ से नॉर्मल कर सकते हैं। तो आप इस तरह कोई भी ऑडियो या फिर वीडियो में इफ़ेक्ट ऐड कर सकते हैं। आप कहाँ पे देखते हैं कि कोई भी यूट्यूब के अंदर जाते हैं, कोई भी वीडियो प्ले करते हैं, उसमें ये बीच में इफ़ेक्ट बार बार आपको दिखते हैं या फिर चलते हैं। तो ये कैसे लगाते हैं तो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। आप सिंपल बिल्कुल ऑडियो लैब को यूज़ करके ऑडियो लैब से आप इफ़ेक्ट लगा सकते हैं कोई भी वीडियो या फिर ऑडियो में। चलिए फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। मैं था यासीन, फिर मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। Screen